शोरूम में इनको 1,80,000 रुपए खर्चा बोले थे, अच्छा। और अपन इनको 60,000 में फाइनल करके देंगे बोले। ओके, तो फर्क समझ सकते हो आप, क्वालिटी ऑफ वर्क वही रहेगा ना भाई? क्या मतलब क्वालिटी में भी कॉम्प्रोमाइज? प्रॉपर क्वालिटी में कुछ कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। कुछ भी नहीं। और क्या काम किया आपने वो बता, गाइड करो थोड़ा अभी पब्लिक को। इंजन खोला है इसका, हाँ, अभी लेथ पे गया है, अभी आएगा वो। अभी तो वो मतलब देख के काम क्या है, एकदम मतलब जो कंपनी ने उन। इंजन का इनका चेम्बर फूटा था, ओके। तो चेम्बर में 2 होल गिरा था। ओके, अभी वो लेथ पे गया है, अभी उस पूरा इंजन वर्क पूरा करना पड़ेगा। तो मतलब जो काम है वो पूरा 60,000 में आप करा के दे पूरा दोगे? पूरा पूरा प्रॉपर। तो ऐसे भी अगर आपको आपके गाड़ी में कभी ऐसा कुछ होना नहीं चाहिए, बट अगर कुछ आपके गाड़ी में ऐसा होता है तो स्क्रीन पे नंबर चलता रहेगा, भाई को कांटेक्ट करो। उसके अलावा यहाँ पे फोकस करो। अगर आपको आपके गाड़ी में एसी का भी काम करवाना है तो यहाँ पे भी एसी एंड ऑल रिपेयर होता है भाई। एसी का प्राइस क्या रहेगा रिपेयर का? ऐसी गाड़ी डिपेंड रहता 5 है, सीटर रहेगी तो? जैसा जैसा गाड़ी रहेगा 5 वैसे सीटर क्या रहेगी तो काम है उसमें वो चेक करके फिर अपन बता देंगे। प्राइसिंग के लिए कॉल करो, स्क्रीन पे नंबर चलता रहेगा। लाइक नहीं करेंगे तो अच्छे वीडियो को लाइक करो।